हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं शेयर करने वाली हूँ होम रेमेडी जो कि बच्चों के लिए बहुत बेनिफिट होने वाली है, क्योंकि बच्चा 1 ईयर के नीचे से जो बच्चे होते हैं उनके लिए डॉक्टर मेडिसिन देते नहीं है। और इसके लिए हम क्या कर सकते हैं जिससे कि बच्चे का जो कोल्ड कफ ठीक हो जाए। आइए चलते हैं, जो कि हमारे लिए आगे बहुत बेनिफिट होने वाला है सही हो जाए। और इससे हमें बहुत ही ज़्यादा अच्छे रिज़ल्ट मिलने वाले हैं। और ये आपको कहीं दूर जाने की ज़रूरत नहीं है, ये चीज़ें हमारे घर पे अवेलेबल होती हैं, जिसके लिए हमको यहाँ पे अपने होम रेमेडी के लिए सबसे पहले यहाँ पे लहसुन और अजवाइन लेना है। यहाँ पे हमने लहसुन और अजवाइन लिया है। लहसुन और अजवाइन के लिए हम सबसे पहले यहाँ पे जो ये लहसुन है इसे थोड़ा सा हम क्रश करेंगे, जिससे कि ये थोड़ा जो इसके वो हो जाए, तो ये अच्छे से यहाँ पे भुन जाए। तो सबसे पहले हम इसको रोस्ट करेंगे। यहाँ पे हमने तवा लिया, तवे के ऊपर हम सबसे पहले यहाँ पे धीमी सी आंच में हम सबसे पहले यहाँ पे क्या करेंगे, अजवाइन डालेंगे। अब यहाँ पे हमने अजवाइन डाल ली है और अब इसमें जो लहसुन है, अब हम उस लहसुन को इसमें यहाँ पे डाल देंगे। इसको थोड़ा सा हम क्रश करके डालेंगे इस तरीके से। और अब हम इसे तवे में रख देते हैं। अब हम इसे रोस्ट करते हैं बहुत ही धीमी आंच में, और तब तक हम इसको रोस्ट करते रहेंगे जब तक इससे हल्की सी स्मेल ना आ जाए। और इसे हम ज़्यादा गर्म नहीं करेंगे जिससे ये जल जाएंगे। फिर हमारा इसे प्लीज़